आसमान नारंगी और गुलाबी रंगों से रंगा हुआ था और हल्की सी हवा लंबी घास को सरसरा रही थी। जब टीको ने पहली बार अपनी आंखें खोले तो वो हैरत से दुनिया को देखने लगा। वो एक कमजोर सा नन्हा ज़राफ़ा था, घुटनों पर गिठलियां थीं और सर पर नर्म रोए। जब वो पहली हुई बार खड़ा हुआ, उसकी टांगें कांप रही थीं। उसकी माँ, एक लंबी और नर्म दिल ज़राफ़ा जिसका नाम लोमा था, प्यार से उसकी नाक से उसके चेहरे को छुआ। तुम एक दिन लंबे और ताकतवर बनोगे मेरे बच्चे, लोमा ने सरगोशी की, लेकिन पहले तुम्हें सीखना होगा। टीको ने तजस्सुस भरी नजरों से उर्द गिर्द देखा। सब कुछ नया था। ऊपर उड़ते रोशन परिंदे, भनभनाते हुए कीड़े और इकासिया के दरख्तों में हुआ की सरगोशियां। अर्धगर्द और जानवर भी थे, ज़ीब्रा, हर्न और एक सिस्त सा शेर जो एक दरख्त के नीचे सो रहा था। पहले चंद दिन टीको अपनी माँ के साथ ही रहा। वो बगैर लड़खड़ाए चलना सीख गया और नीचे की शाखों से पत्ते चबाने लगा। ज़राफ़े दरख्तों की ऊंची शाखों से पत्ते खाते हैं, मगर टीको अभी सिर्फ निचले पत्तों तक ही पहुंच सकता था। एक दोपहर जब सूरज ने घास पर लंबे साए डाले, लोमा टीको को करीबी पानी के तालाब पर ले गई। टीको ने कभी एक जगह इतने जानवर नहीं देखे थे। हाथी छींटे मार रहे थे, दरियाई घोड़े घड़घड़ा रहे थे और बंदर दरख्तों में शोर मचा रहे थे। टीको ने पानी पीने के लिए अपनी गर्दन नीचे की, मगर ये आसान न था। ज़ुराफ़े को झुकने के लिए